नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, वर्ल्ड कप 2019 का पहला सेमीफाइनल मुकाबला भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेला जा रहा है, लेकिन इस मुकाबले में इस समय बारिश बाधा बन चुकी है और इस समय खेल को रोक दिया गया है। लेकिन अब खेल जब वापस शुरू होगा तो भारतीय टीम को कितना बड़ा स्कोर 20 ओवर में चेस करना पड़ सकता है, इसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, उससे पहले आपने अभी तक अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें और साथ ही चाहते कि टीम इंडिया इस मुकाबले को जीते तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। तो दोस्तों, बात करें यहाँ पर इस मुकाबले की तो न्यूजीलैंड ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला लिया, लेकिन भारतीय टीम की घातक गेंदबाजी के सामने इनकी बल्लेबाजी उतनी अच्छी नहीं चल सकी। लेकिन रॉस टेलर और केन विलियमसन दोनों ने 67 रन बनाकर बारिश आने से पहले टीम का स्कोर 211 रन बना दिया 46.1 ओवर में, और इसके बाद बारिश के कारण खेल रुक गया। लेकिन भारतीय टीम के लिए सभी गेंदबाजों ने एक एक विकेट चटकाकर यहाँ पर न्यूजीलैंड के बल्लेबाजों को ज़्यादा तेज़ी से रन नहीं बनाने दिया। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि इस मुकाबले में भारतीय टीम को कितना स्कोर चेस करना होगा। तो बात करें 20 ओवर के मुकाबला हो सकता है, अभी भी टाइम बचा हुआ है कि ये मुकाबला अगर 20 ओवर का होता है तो फिर भारतीय टीम को एक शानदार 20-20 मैच मिल सकता है यहाँ पर, क्योंकि 20 ओवर में भारतीय टीम को यहाँ पर स्कोर जो मिलेगा वो लक्ष्य का पीछा करना होगा, वो होगा 148 रनों का। और भारतीय टीम इस 148 रन के लक्ष्य को पीछा करना है और ये लक्ष्य का पीछा करते ही भारतीय टीम फाइनल में प्रवेश कर जाएगी। हालांकि ये थोड़ा मुश्किल होने वाला है, लेकिन भारतीय टीम के बल्लेबाजों जो कि रोहित शर्मा और विराट कोहली से सबसे ज़्यादा उम्मीद रहेगी, अगर ये शानदार प्रदर्शन करेंगे तो टीम इंडिया इस लक्ष्य को बड़ी आसानी से हासिल कर सकती है। इन दोनों बल्लेबाजों के अलावा भी लोकेश राहुल पर ज़्यादा निगाहें होंगी और फिर अंत में महेंद्र सिंह धोनी भी यहाँ पर इसमें अहम रोल निभा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, टीम इंडिया इस लक्ष्य का पीछा कर लेगी 20 ओवर में 148 का? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने के लिए।